पोस्टगी नहीं अच्छा ही बदलो। यहाँ से जो एसामिस गांव जो जाता है ना भाई, आदरकुना बोल के इस रोड से जाता है। यहाँ पे एक एसामिस गांव है भाई, छोटा सा ना आइलैंड जैसा है बीच बीच में, वहाँ पे जाएंगे। अब अभी एक बोट को मैं बुक कर दिया है 200 रुपीज़ में। आज ना जाएंगे सोनबिल में। सोनबिल लोग हमारे शहर में बहुत ज़्यादा घूमने के लिए जाते हैं सोनबिल, तो लेट्स गो टू सोनबिल टुडे। ये तो रोड में करेंटली हूँ ना, ये मखोई भंगा बोल के एक जगह है, करीमगंज का भंगा, बदरपुर छोड़ के जो भंगा आता है, मखोई भंगा से ना आप सीधा टर्न ले लोगे ना, मतलब अगर आप सिलचर से आ रहे हो एंड इफ यू टेक द टर्न टू लेफ्ट ना, तो सीधा आप आओगे ना, तो इसी रास्ते से आप सोनबिल जा सकते हो। क्योंकि ये रास्ता नया बना है और इतना ज़्यादा लोगों को नहीं पता है इस रोड के बारे में। पता है मतलब रोड तो पता है, लेकिन ये जो नया जो काम हुआ है ना, जो इतना अच्छा रोड बना है, इसके बारे में लोगों को नहीं पता। सो यू कैन कम फ्रॉम दिस रोड। इस जगह का नाम है भाई राकेश नगर, ठीक है। अभी जाएंगे भाई सीधा, ठीक है, सीधा जाके सोनबिल पे जाएंगे। और रास्ता भाई पूरा बढ़िया हो गया है, ठीक है। और यहाँ का जो आसपास में ना बहुत रबर प्लांटेशन है एंड क्या बोलते हैं उसको, खेती वगैरह है ना। ये जो सिलचा में जो बुबन हिल रहता है, बुबन हिल एंड जम्पुई हिल जाने से पहले ऐसा पहाड़ का कटिंग रहता है और बहुत ही शानदार लगता है भाई देखने में, ठीक है ना। तो ऐसी लोकेशन है भाई आज, ठीक है ना। यहाँ से जो एसामिस गांव जो जाता है ना भाई, आदरकुना बोल के इस रोड से जाता है। यहाँ पे एक एसामिस गांव है भाई, ठीक है, इसी रोड से जाता है एसामिस गांव है। आदरकुना बोल के जो बराकबली में जो एक जो एसामिस विलेज है ना भाई, तो ये है वो। यहाँ पे आपने देखे होंगे बिहू का फेस्टिवल होता होगा, बिहू का फेस्टिवल में यहाँ पे न्यूज़ रिपोर्टर्स वगैरह आते हैं, आके यहाँ पे ना फंक्शन करते हैं। ये देखो यहाँ का जो पहाड़ पेड़ वगैरह है ना, ये देखो सुपारी प्लांटेशन, ये वो भाई शानदार लग रहा है भाई। रोड काफ़ी शानदार है भाई, आप काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे स्ट्रेच मार सकते हो। अगर आप बाइक से आ रहे हो ना भाई, तो ये जगह हेवन है भाई, हेवन है। देख रहे हो भाई, पिलियन लेके भाई 100 क्रॉस कर दिया इस रोड पे। बाकी भाई हम इतना ज़्यादा स्पीड में नहीं ही राइड करेंगे, क्योंकि उसका कुछ हो गया तो भाई मेरा बैंड बच जाएगा। सो धीरे धीरे से राइड करते हैं। बाकी इधर तो कॉन्फिडेंस भी आ रहा है ना, रोड काफ़ी बढ़िया है और जो कंक्रीट का क्वालिटी है ना भाई,
वो लीन वगैरह कॉर्नर्स के लिए बढ़िया है। हमको राइड करते करते एक अंदाज़ा हो गया है कि कौन सा कंक्रीट पे आप स्पीडली राइड करोगे तो स्लिप नहीं मारेगा। तो ये ऐसा कंक्रीट है भाई, काफ़ी शानदार इस क्वालिटी का यहाँ के काम हुआ है। जाना है इधर से ना, राइट में टर्न ले लेना है, ठीक है। टेक द राइट टर्न और सीधा जाओगे तो भाई रामकृष्ण नगर चले जाओगे। इधर से भी जा सकते हो, बट सीधा जाओगे तो रामकृष्ण नगर हो गया ना, जो नया काम हुआ है असम माला या भारत माला का काम हुआ है, तो वहाँ से आप जा सकते हो। इस हाईवे से आप राइट में आओगे तो ऐसा एक रोड मिलेगा। इस जगह का नाम लगता है आनंदपुर है, ठीक है ना। ठीक है, नहीं अच्छा ही बदलो। মামা বুঝিয়া দিলাও কত করিতা? 5 টাকা করি। পাঁচটা দিল, 10টা দিল, 10টা কত হইল? 30 টাকা। ঠিক আছে। এই খান্দা কত হয়ে? 30 টাকা হইল। ও না একটা দিল পুরো হলো। দোস है तो চলো ঢুকাই দাও, সামনে আছে গ্লাস ঢুকাই দাও। तो देखते हैं सामने है कितना भीड़ रहेगा, विल सी। कुछ दिन बारिश दिया है ना भाई, तो थोड़ा सा ना पानी भी ज़्यादा है अभी आजकल शोनबिल में, तो देख लो शोनबिल। ये आ गया भाई शोनबिल में। छोटा सा ना आइलैंड जैसा है बीच बीच में, वहाँ पे जाएंगे। अब अभी एक बोट को मैं बुक कर दिया है 200 रुपीज़ में, तो जाएंगे। यहाँ पे इतना ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है आज, फिर भी कुछ तो है, लोग आए हैं भाई घूमने के लिए। शोनबिल का नज़ारा वहाँ से आया था। यहाँ पे एक फ्लोटिंग लेक जैसा है, तो इसके ऊपर अभी हो इस बोट से आया हूँ भाई। 200 लिया है इसने यहाँ तक आने के लिए। ये देखो पूरा सराउंडिंग। धूप आ गया, थोड़ा सा ना हवा देता तो अच्छा लगता है। ये देखो भाई कितना शानदार आ रहा है यहाँ से व्यू।